एक दूसरे को एक टक देख लेने से, एक साथ मुस्कुरा लेने से, अगर तुम इसे मोहब्बत समझते हो सकता है तुम गलत हो। तुम्हारी हर बेतुकी बातों पर हंसने से और इशारों में बातें करने से, अगर तुम इसे मोहब्बत समझते हो सकता है तुम गलत हो। कभी घंटों बातें कर लेने से और कुछ पल खामोशी साथ बिता लेने से, इस खामोशी को तुम प्यार समझते हो सकता है तुम गलत हो। उसकी हर खुशी को अपनी खुशी से बढ़कर समझने से और उसकी हर एक ख्वाहिश को झट से पूरा कर देने से, अगर तुम इसे मोहब्बत समझते हो सकता है तुम गलत हो। उनकी जुल्फों में हाथ फिराने से और उनकी सारी नादानियों पर हंस लेने से, तुम इसे मोहब्बत समझते हो सकता है तुम गलत हो। कभी अनजानी रातों में एक साथ घूम लेने से, तुम इसे प्यार समझते हो सकता है तुम गलत हो। अगर वो अपना हर गम तुमसे बांट ले और अपनी सारी खुशी तुमसे जाहिर कर दे और तुम इसे मोहब्बत समझते हो सकता है तुम गलत हो, क्योंकि अक्सर दोस्त भी सारे गम और खुशियां आपस में बांट लेते हैं। अगर उसे देखकर आपके भीतर एक सावन सा आ जाए और सूरज की लालिमा भी ठंडी पड़ने लगे और जैसे मानो हवा में पंछी गुनगुनाने सा लगे और हर एक पल में उसके चेहरे का दीदार हो, तो शायद नहीं यही प्यार है। इस पल को थाम लो और इसको कहीं जाने मत दो। अपने इस प्यार को जिंदगी बना लो और इसको कभी अपने से दूर मत होने दो। अपने प्यार का चांद आसमान में सितारों की तरह रोशन कर दो। इंस्पायर्ड बाय यहाया बूटवाला। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत। Thank you.